जय श्री कृष्ण। एक जंगल में एक संत अपनी कुटिया में रहते थे। एक किरात यानी कि शिकारी जब भी वहां से निकलता संत को प्रणाम जरूर करता था। एक दिन किरात संत से बोला, बाबा मैं तो मृग का शिकार करता हूँ, आप किसका शिकार करने जंगल में बैठे हैं? संत बोले, श्री कृष्ण का, और फूट फूट कर रोने लगे। किरात बोला, अरे बाबा रोते क्यों हो, मुझे बताओ वो दिखता कैसा है, मैं पकड़ के लाऊंगा उसको। संत तो सरल हृदय के होते ही है। उन्होंने भगवान का वो स्वरूप वर्णन कर दिया कि वो सांवला सलोना है, मोरपंख लगाता है और बांसुरी बजाता है। किरात बोला, बाबा जब तक आपका शिकार पकड़ नहीं लाता पानी भी नहीं पीऊंगा। फिर वह एक जगह जाल बिछाकर बैठ गया। 3 दिन बीत गए प्रतीक्षा करते करते। दयालु ठाकुर जी को दया आ गई। वो भला दूर ही कहाँ है, बांसुरी बजाते आ गए और खुद भी जाल में फंस गए। किरात तो उनकी भुवन मोहिनी छवि के जाल में खुद फंस गया और एक टक श्याम सुंदर को निहारते हुए अश्रु बहाने लगा। जब कुछ चेतना हुई तो बाबा का स्मरण आया और जोरों से चिल्लाने लगा, शिकार मिल गया, शिकार मिल गया। और ठाकुर जी की ओर देखकर बोला, अच्छा 3 दिन तक भूखा प्यासा रखा, अब मिले हो और मुझ पर जादू टोना कर रहे हो। श्याम सुंदर उसके भोलेपन पर रीझे जा रहे थे और मंद मंद मुस्कान लिए उसे देखे जा रहे थे। शिकारी कृष्ण को शिकार की, बाबा आपका शिकार लाया हूँ। बाबा ने जब यह दृश्य देखा तो क्या देखते हैं कि किरात के कंधे पर श्री कृष्ण है और जाल में से मुस्कुरा रहे हैं। संत के तो होश ही उड़ गए, किरात के चरणों में गिर पड़े। फिर ठाकुर जी से कातर वाणी में बोले, हे नाथ, मैंने बचपन से अब तक इतने प्रयत्न किए, आपको अपना बनाने के लिए घर बार छोड़ा, इतना भजन किया, आप नहीं मिले और इसे 3 दिन में ही मिल गए। भगवान बोले, इसका तुम्हारे प्रति निश्चल प्रेम व तुम्हारे कहे हुए वचनों पर दृढ़ विश्वास से और इसकी लगन पर मैं रुझ गया और फिर मुझसे इसके समीप आए बिना रहा भी नहीं गया। भगवान तो भक्तों के और संतों के अधीन ही होते हैं। जिस पर संतों की कृपा दृष्टि हो जाए उसे तत्काल अपनी सुखद शरण प्रदान करते हैं। शिकारी तो जानता भी नहीं था कि भगवान कौन है, लेकिन संत को रोज प्रणाम करता था। संत प्रणाम और दर्शन का फल यह है कि 3 दिन में ही ठाकुर जी मिल गए। तो यही है संत की संगति का परिणाम। दोस्तों, इस कथा को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। जय श्री राम।